ठीक है दोस्तों, गर्मी धीरे धीरे कदम पसर रहा है। हम धीरे धीरे गर्मी को सहन करने के लिए तैयार हो रहे हैं हम, लेकिन इस गर्मी के साथ साथ कुछ बीमारियां भी आना शुरू हो चुका है, सर्दी जुकाम, और साथ साथ बहुत ज्यादा गर्मी के कारण अचानक बुखार आ जाना, छींक आना और गले में बलगम इकट्ठा हो जाना और अंत में खांसी। अब जैसे ही जुकाम आदि हो जाए तो लोग स्वाभाविक रूप में ही डॉक्टर के पास, चिकित्सक के पास पहुंचता है। तो शुरू में डॉक्टर कोई साधारण दवाइयां दे देते हैं और इसके बाद जब नियंत्रण में ना आए तो सीधा एंटीबायोटिक। ये जो एंटीबायोटिक है, ये मैं किसी भी चिकित्सा पद्धति का बुराई नहीं कर रहा हूं। 1902 में जब एंटीबायोटिक की आविष्कार हुई थी, उससे पहले लोग काफी बीमारियों से मृत्यु को प्राप्त हो रहा था, लेकिन एंटीबायोटिक उत्पादन माने आविष्कार होने के बाद मृत्यु दर कम हो चुका है। बहुत ऐसा बीमारियां हैं जो एंटीबायोटिक के प्रभाव से ठीक हो रहा है। इसीलिए मैं एंटीबायोटिक की बुराई नहीं कर रहा, लेकिन एक साधारण जुकाम, थोड़ा सा खांसी, आप उसे जल्दी मुक्ति प्राप्त के लिए डॉक्टर के पास पहुंच जाते हैं। डॉक्टर सीधा एंटीबायोटिक दे देते हैं और 2 दिन में ठीक, आपको लगता है कि बीमारी से मुक्त हो। लेकिन यहाँ पर ही हम भूल कर रहे हैं, सबसे बड़ा गलती यहाँ से शुरू होती है। वो जो एंटीबायोटिक के दबाव से या प्रभाव से आपकी छाती के अंदर में जो बलगम जमा हो रहा था, वो बलगम सूखना शुरू हो जाते हैं और वो ड्राई होके रबर के नुमा आपके फेफड़े के कोने कोने पर या एल्वोलाई या ब्रोंकाइल ट्यूब, ब्रोंक्यूल्स, छोटे छोटे जो नालियां हैं, उसमें जमना शुरू हो जाती है। अब उसे बाहर निकालने के लिए फिर जो मशक्कत करना पड़ता है, ये बहुत ही खतरनाक स्थिति है। अर्थात जो जुकाम आप 2 दिन में ठीक होना था, वो जाके 20 दिन में जाके थोड़ा सा निरामय या आराम महसूस करते हैं एलोपैथी दवाई के। और उस एंटीबायोटिक से क्या होगा? कब्ज, एसिडिटी, वायविकार आदि आदि रोग, सिर दर्द झेलना पड़ेगा। मैं यहाँ पर एलोपैथी ट्रीटमेंट की बुराई नहीं कर रहा हूँ। जहां जरूरत पड़ेगा जरूर लेना पड़ेगा। हर चिकित्सा पद्धति का एक अपना अपना लिमिटेशन है। जहां पर जो चिकित्सा पद्धति की आवश्यकता होगा वो आपको लेना जरूरी है। तो ये कोई एंटीबायोटिक ना लेना पड़े, तो जुकाम जब शुरू हो जाए तो वो धीरे धीरे उसको सहन करने के लिए आपको थोड़ा इंतजार जरूरी है। कम से कम 2 दिन या ज्यादा से ज्यादा 3 दिन आपको किसी भी प्रकार का दवाई ना लेकर उसे इंतजार करना जरूरी है। दोस्तों, यदि इसके बीच में आपको बुखार आ जाए, गले में दर्द आ जाए, तो आप दवाई ना लेकर आपको गर्म पानी का गरारा करें, थोड़ा गुनगुना पानी पीते रहें और खान पान पर थोड़ा ध्यान दें, जैसे दही आदि सब ना लें। दूध तो एकदम ही ना लें, क्योंकि दूध एलर्जिक होते हैं और दूध के प्रभाव से बलगम और ज्यादा वृद्धि होने लगता है। दोस्तों, आपको ध्यान में रखना जरूरी है कि 3 दिन के बाद भी यदि आपको जुकाम नियंत्रण में नहीं आए, तब तो आपको चिकित्सक के पास जाना जरूरी है। तो दोस्तों, आपको मैं होम्योपैथी क्यों लेना चाहता हूं। 2-3 दिन इंतजार करने की जरूरत नहीं है। जैसे ही आपको जुकाम शुरू हो जाए तो आप तुरंत एकोनाइट 30 4 बूंद सुबह दोपहर शाम ले लीजिए। याद रखिए, नोट कर लीजिए, एकोनाइट 30 सुबह खाली पेट में 4 बूंद, दोपहर खाना खाने से पहले 4 बूंद, सीधा जीभा पर
जैसे ये एकोनाइट 30 समझ लीजिए, तो इसको पहले हिला लीजिए, फिर इसको खोलकर जीभा पर सीधा 4 बूंद टपका दीजिए। इसके बाद दोपहर खाना खाने से आधे घंटे पहले और रात को खाना खाने से आधे घंटे पहले एकोनाइट 30 जैसे आप लेंगे, पहला दिन, दूसरे दिन से आपको जुकाम दूर हो जाएगा। यदि दूर ना हो तो इसको 2-3 दिन लेते रहिए। दोस्तों, इसके बाद भी यदि आपके अंदर में बलगम जमना शुरू हो जाए तो एंटीमोनियम 30 याद रखिए, एकोनाइट 30 को बंद कर दीजिएगा 3 दिन बाद, फिर एंटीमोनियम 4 बूंद सुबह दोपहर शाम ले लीजिए। जो जमा हुआ कफ है वो बाहर निकलना शुरू हो जाएगा। और उसके बाद किसी किसी को देखा गया है, क्योंकि सबका शरीर समान नहीं है, इसके बाद किसी किसी को रात को काफी खांसी होने लगता है। तो उस खांसी से मुक्ति होने के लिए फास्फोरस 30 सुबह दोपहर शाम आप लेना चाहिए। जैसे ही आप 2-3 दिन फास्फोरस 30 आप एंटीमोनियम 30 आप बंद कर दीजिए, जो बलगम निकालना है निकल जाएगा 3 दिन में। फिर 3 दिन आप फास्फोरस 30 सुबह दोपहर शाम 4 बूंद लेंगे। दोस्तों, ये तीनों दवाई यदि आप चाहे एक शीशी में मिला लीजिए। ये तीनों बोतल समझ लीजिए, एक एकोनाइट 30 का है, फास्फोरस 30 का है और एंटीमोनियम 30 का है। ये तीनों में से 30 बूंद, सॉरी आधा 10 ml करके इसका अंदर भर दीजिए। ये 30 ml का है, 10 ml। उसके बाद पिघला लीजिए। फिर इसके 4 बूंद सुबह दोपहर शाम शुरू से ही लेना शुरू कर दीजिए। अर्थात जब आप जुकाम आ गया है तब से लीजिए। उससे क्या होगा कि आपका जुकाम भी ठीक हो जाएगी, बलगम भी इकट्ठा नहीं होगा, खांसी भी नहीं होगी। यह अमृत है। दोस्तों, इससे आगे मैं वीडियो को बनाना नहीं चाहता हूँ। आगे भी विभिन्न प्रकार के विषय लेके आपके सामने उपस्थित होऊंगा। मेरा नाम डॉक्टर अरुण कुमार दे। प्लीज इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। नमस्कार।